का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जुड़ी हुई बड़ी खबर आपको बता दें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाएंगे वाराणसी। मॉरिशस पीएम नवीन चंद्र रामगुलाम से करेंगे मुलाकात। ये बड़ी खबर आपको बता दें। पीएम मोदी और नवीन चंद्र रामगुलाम के बीच होगी बात। द्विपक्षीय मीटिंग में अहम मुद्दों पर होगी चर्चा। द्विपक्षीय सहयोग के पूर्ण आयामों की भी होगी समीक्षा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज काशी आएंगे। लगभग 4 घंटे काशी प्रवास के दौरान मॉरिशस के प्रधानमंत्री डॉक्टर नवीन चंद्र रामगुलाम से होटल ताज में वो मुलाकात करेंगे। भारत मॉरिशस के बीच यहां पर तय द्विपक्षीय वार्ता होगी। इस दौरान आर्थिक और पर्यटन समेत तमाम मुद्दों पर अहम निर्णय भी लिए जा सकते हैं। वैश्विक टैरिफ वॉर के बीच ये वार्ता और भी महत्वपूर्ण मानी जा रही है। प्रधानमंत्री अपने संसदीय क्षेत्र काशी से वैश्विक मुद्दे पर चर्चा कर देश दुनिया को नया संदेश दे सकते हैं।